oh, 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 oh. ईमान फरोशों की तारीखी मुसनफ रॉबिन के बिस्तर से निकली और ख़ैमे के पर्दे के पास जाकर पर्दा उठाया बाहर जाकर अंधेरे में उसे कुछ भी नजर न आया वो बाहर निकल गई और खैमे के ओर से देखा के संतरी कहा है। उसे दूर किसी के गुनगुनाने की आवाज़ सुनाई दी ये संतरी हो सकता था मुँह चल पड़ी दरख्तों से गुजरती कदम कदम पर पीछे देखती वो टीले तक पहुँच गई और अपने खैमे का रुख कर लिया निसफ रास्ता तय किया होगा कि उसे दो आदमियों की दबी दबी बातों की आवाज़ें सुनाई देने लगी यह आवाज़ें उसके खैमे के करीब मालूम होती थी उसे यह ख़तरा नज़र आने लगा कि संतरी ने मालूम कर लिया है कि एक लड़की गायब है और वो किसी दूसरे संतरी को या अपने कमांडर को बुला लाया है उसने सोचा कि खैमे में जाने के बजाय अपने उन पांच साथियों के पास चली जाए जो मराकशी ताजिरों के बेस में कोई डेढ़ एक मील दूर खेमा थे मगर उसे खयाल भी आया कि उसकी गुमशुदगी से बाकी लड़कियों पर मुसीबत आ जाएगी वो थी तो पूरी चालाक फिर भी उन पर पाबंदियां सख्त होने का खतरा था और कोई चारा कार भी न था मुबी जरा और आगे चली गई ताकि उन दो आदमियों की बातें सुन सके उनकी जबान वो समझती थी ये तो उसने धोखा दिया था कि वो सिसली की ज़बान के सिवा और कोई ज़बान नहीं समझती वो आदमी खामोश हो गए भी दबे पाव आगे बढ़ी उसे बाएं तरफ कदमों की आहट सुनाई दी उसने चौंक कर देखा दरख्तों के दरमियान उसे एक सिया साया जो किसी इंसान का था जाता नजर आया उसने रुख बदल लिया और टीले की तरफ आने लगा मुवी कोई खतरा मोल नहीं लेना चाहती थी वो टीले पर चढ़ने लगी टीला ऊंचा नहीं था फौरन ही ऊपर चली गई वो थी तो बहुत होशियार लेकिन हर इंसान हर कदम पर पूरी एहतियात नहीं कर सकता वो टीले की चोटी पर खड़ी हो गई उसके पस मंजर में सितारों से भरा हुआ आसमान था समुंदर और सोरा की फिजा रात को आईने की तरह शफाफ होती है दरख्तों में जाते हुए आदमी ने टीले की चोटी पर टंडमुन दरख्त के तने की तरह एक साया देगा मुबी ने पहलु उस आदमी की तरफ कर दिया उसके बाल खुले हुए थे जिन्हें उसने हाथ से पीछे किया उसकी नाक सीने का उबार और लंबा लुबादा तारीकी में भी राज को फाश करने लगा यह आदमी रात के संतरियों का कमांडर था वो आधी रात के वक्त कैंप के गश्त पर निकला और संतरियों को देखता फिर रहा था ये संतरियों की तब्दीली का वक्त था कमांडर इसलिए ज्यादा चौकस था कि सुल्तान अयूबी तीन सालारों के साथ कैंप में मौजूद था सुल्तान डिसिप्लिन का बड़ा ही सख्त था हर किसी को हर लम्हा खतरा लगा रहता था कि सुल्तान रात को उठकर कर गश्त पर आ जाएगा कमानदार समझ गया कि टीले पर कोई लड़की खड़ी है उसी शाम कमांडरों को खबरदार किया गया था कि सलीबियों ने जासूसी और तक्रीब कारी के लिए लड़कियों को इस्तेमाल करना शुरू कर दिया है ये लड़कियां सोराई खाना बदोशों के बहरूप में भी हो सकती है और ऐसी गरीब लड़कियों के भेस में भी जो फौजी कैंपों में खाने की भीख मांगने आती है और ये लड़कियां अपने आप को मगविया और मजलूम जाहिर करके पना में मांग सकती है कमांडरों को बताया गया था कि आज सात लड़कियां सुल्तान की पना में आई है जिन्हें बजाय रहम करके मगर उन्हें मुश्तबा समझ कर पना में ले लिया गया है उस कमांडर ने यह एक साथी से कहा था अल्लाह करे ऐसी कोई लड़की मुझसे पना मांगे और वो दोनों हंस पड़े थे अब आधी रात के वक्त जब सारा कैंप सो रहा था उसे टीले पर एक लड़की का हुलिया नजर आ रहा था पहले तो वो डरा के चुड़ैल या जिन हो सकता है उसने नए संतरियों को लड़कियों के खैमे पर खड़ा करके उसे बताया था कि अंदर सात हैं। उसने पर्दा उठाकर देखा तो दिए की पीली रोशनी में उसे सात बिस्तर नजर आए थे हर लड़की ने मुंह भी कम्बलों में ढाप रखा था सर्दी ज्यादा थी उसने अंदर जाकर ये नहीं देखा था कि सातवा बिस्तर खाली है और उस पर कंबल इस तरह रखे गए है जैसे उनके नीचे लड़की सोई हुई हो उसे मालूम नहीं था कि सातवी लड़की टीले पर उसके सामने खड़ी है वो कुछ देर सोचता रहा कि उसे आवाज दे या उस तक खुद जाए या अगर वो जिन चुड़े तो उसके गायब होने का इंतजार करे थोड़ी सी देर के इंतजार के बाद भी लड़की गायब न हुई बल्कि वो दो तीन कदम आगे चली और फिर पीछे को चल पड़ी और फिर रुक गई कमानदार जिसका नाम फखरुल मिसरी था आस्ता आहिस्ता टीले तक गया और कहा कौन हो तुम नीचे आओ लड़की ने हिरन की तरह चौकड़ी भरी और टीले की दूसरी तरफ उतर गई। फकरों को यकीन आ गया कि कोई इंसान है जिन चुड़ैल नहीं वो तनु मन मर्द था टीला ऊंचा नहीं था वो लंबे लंबे डग भरता टीले पर चढ़ गया उधर भी अंधेरा था रात की खामोशी में उसे लड़की के कदमों की आहट सुनाई दी वो टीले से दौड़ता उतरा और लड़की के पीछे गया लड़की और तेज दौड़ पड़ी फासला बहुत था लेकिन फख्र मर्द था फौजी था चीते की रफ्तार से दौड़ रहा था टीले के पीछे ऊंची नीची जमीन खुश को झाड़िया और कहीं कहीं कोई दरख्त था बहुत सा दौड़ कर फख्रुल मिश्री ने महसूस किया कि उसके आगे तो कोई भी नहीं है उसने रुककर इधर उधर देखा उसे अपने पीछे और बहुत सा को लड़की की कदमों की आहट सुनाई दी वो तरबियत याफ्ता लड़की थी जहाँ उसे हुस्न और शबाब के इस्तेमाल की तरबियत दी गई थी वहाँ उसे फौजी ट्रेनिंग भी दी गई और खंजर जिनी के दाव पीछ भी सिखाए गए थे वो एक दरख्त की ओट में झुक गई थी फकर आगे गया तो वो दूसरी तरफ दौड़ पड़ी ये ताकुब आँख मिचोले की मानद था को अंधेरा परेशान कर रहा था मूवी के कदम खामोश हो जाते तो वो रुक जाता कदमों की आवाज़ सुनाई देती तो वो दौड़ पड़ता गुस्से से वो बावला हुआ जा रहा था उसने ये जान लिया कि ये कोई जवान लड़की है अगर बड़ी उम्र की होती तो इतनी तेज और इतना ज्यादा ना भाग सकती में फकर दो मील फासला तय कर गया मूवी ने झाड़ियों और ऊँची नीची जमीन से बहुत फायदा उठाया उसके मर्द साथियों का डेरा करीब आ गया था वो दौड़ती हुई वहाँ तक जा पहुँची उसने अपने आदमियों को आवाज दी वो घबरा कर जागे और खेमे से बाहर आए एक ने मशाल जला ली ये डंडे के सिरे पर लपटे हुए कपड़े थे उनकी आग की रोशनी बहुत ज्यादा थी फकर ने तलवार सोत ली और हाफता कापता उनके सामने जा खड़ा हुआ उसने देखा ये पांच आदमी लिबास से सफरी ताजीर नजर आते हैं और मुसलमान लगते हैं लड़की उनमें से एक की टांगों को दोनों बाजुओं में मजबूती से पकड़े बैठी हुई थी मशाल के नाश्ते शोले में उसके चेहरे पर घबराहट और खौफ नजर आ रहा था उसका सीना उबर और बैठ रहा था उसकी सांसें बुरी तरह उकड़ी हुई थी ये लड़की मेरे हवाले कर दो फखरुल मिसरी ने हुक्म के लहजे में कहा ये एक नहीं है एक आदमी ने इल्तिजा के लहजे में जवाब दिया हमने तो सात लड़कियां आपके सुल्तान के हवाले की है आप उसे ले जा सकते हैं। नहीं मुबी ने उसकी टांगों को और मजबूती से पकड़ते हुए रोते हुए और खौफ जिदा लहजे में कहा मैं उसके साथ नहीं जाऊंगी ये लोग ईसाइयों से ज्यादा वैशी है उनका सुल्तान इंसान नहीं सांड है दरिंदा है उसने मेरी हड्डियां भी तोड़ दी है मैं उससे भाग कर आई हूँ कौन सुल्तान फकर ने हैरान सा होकर पूछा वही जिसे तुम सुल्तान सलाउद्दीन अयूबी कहते हो मुबी ने जवाब दिया वो अब मिस्र की अरबी बोल रही थी ये लड़की झूठ बोल रही है फकर ने कहा और पूछा यह है कौन तुम्हारी क्या लगती है अंदर आ जाओ दोस्त बाहर सर्दी है एक आदमी ने फकर से कहा तलवार नियाम में डाल लो हम ताजिर है हमसे आपको क्या खतरा आओ इस लड़की की भी सुन लो उसने आ भर कर कहा मैं आपके सुल्तान को मर्द मोमिन समझता था मगर एक खूबसूरत लड़की देखकर वो ईमान से हाथ धो बैठा वो बाकी छह लड़कियों का भी यही हश्र कर रहा होगा उनका यह हश्र दूसरे सालारों ने किया है मुभी ने कहा शाम को उन बेचारियों को अपने खैमे में ले गए थे और उन्हें बेसुद करके खैमे में डाल दिया वो खैमे में बेहोश पड़ी है पखरुल मिसरी तलवार नियाम में डालकर उनके साथ खैमे में चला गया अंदर जाकर बैठे तो एक आदमी ने आग जलाकर कर के लिए पानी रखा और उसमें जाने क्या कुछ डालता रहा दूसरे आदमी ने फक्र से पूछा कि उसका रुतबा क्या है उसने बताया कि वो कमांडर और ओदेदार है। उन्होंने उसके साथ बहुत सी बातें की जिनसे उन्होंने अंदाजा कर लिया कि ये शख्स आम किस्म का सिपाही नहीं और जुम्मेदार फर्द है जहीन और दिलेर भी है उन लोगों में से एक ने जो कर था फ़करों को सात लड़कियों की बिल्कुल वही कहानी सुनाई जो उन्होंने सलाउद्दीन अयूबी को सुनाई थी उन्होंने फ़करों को ये भी बताया कि सुल्तान अयूबी ने उनके मुतालिक क्या कहा था उन लड़कियों ने सुल्तान को ये पेशकश भी की थी कि वो अपने घरों को तो वापस नहीं जा सकती और ईसाइयों के पास भी नहीं जाना चाहती इसलिए वो मुसलमान होने को तैयार है बशर्ते कि कोई अच्छे रुतबे वाला अस्करी उनके साथ शादी कर ले हमने सुना था कि सुल्तान सलाउद्दीन किरदार के लिहाज से पत्थर है हम हर रोज सफर पर रहने वाले ताजिर है उन्हें कहा साथ लिए फिरते उन्हें सुल्तान के हवाले कर दिया मगर सुल्तान ने उस लड़की के साथ जो सुलूक किया वो उसकी जबानी सुन लो फखरुल मिसरी ने लड़की की तरफ देखा तो लड़की ने कहा हम बहुत खुश थी के खुदा ने हमें एक फरिश्ते की पना दी है सूरज गुरूब होने के बाद सुल्तान का एक मुहाफिज आया और मुझे कहा कि सुल्तान बुला रहा है मैं बाकी छह लड़कियों की नस्बत जरा ज्यादा खूबसूरत हूँ मुझे तो नहीं थी कि तुम्हारा अयूबी मुझे बुरी नीयत से बुला रहा है मैं चली गई सुल्तान अयूबी ने शराब की सुराही खोली एक प्याला अपने आगे रखा और एक मुझे दिया मैं ईसाई हूँ शराब सौ बार पी है बहरी जहाज में ईसाई कमानदारों ने मेरे जिस्म को खिलौना बनाए रखा है सलाउद्दीन भी मेरे जिस्म के साथ खेलना चाहता था। शराब और मर्द मेरे लिए कोई नई चीज़ नहीं थी लेकिन अयूबी को मैं फरिश्ता समझती थी मैं उसके जिस्मों को अपने नापाक जिस्म से दूर रखना चाहती थी मगर वो उन ईसाइयों से बदतर निकला जो मुझे बहरी जहाज में लाए थे और जब उनका जहाज डूबने लगा तो उन्होंने हमें एक कश्ती में डालकर कर समुन्दर में उतार दिया उनमें से किसी ने हमारा साथ न दिया हमारे जिस्म चिचोड़े हुए और हड्डियां चटकी हुई थी खुदा ने हमें बचा लिया और इस आदमी की पना में फेंक दिया जो फरिश्ते के रूप में दरिंदा है मुझे सुल्तान ने ही बताया था कि मेरे साथ की बाकी छह लड़कियां उसके सालारों के खेमों में है मैंने सुल्तान के पाँव पकड़ कर कहा कि मेरे साथ शादी कर लो उसने कहा अगर तुम मुझे पसंद करती हो तो शादी के बगैर तुम्हें अपने हरम में रख लूँगा उसने मेरे साथ वैश्यो का बर्ताव किया शराब में बदमस्त था उसने मुझे अपने साथ लिटा लिया जू ही उसकी आग लगी मैं वहाँ से भाग आई अगर मेरी बात का एतबार ना आए तो उसके मुहाफिजों से पूछ लो इस दौरान एक आदमी ने फ्र को कहवा पिलाया जरा सी देर बाद फक्र का मिजाज बदलने लगा उसने नफरत से कहका लगाया और कहा हमें हुक्म देते हैं कि औरत और शराब से दूर रहो और खुद शराब पीकर रातें रात औरतों के साथ गुजारते फक्र महसूस ही न कर सका कि लड़की की कहानी महज बेबुनियाद है और ना ही वो ये महसूस कर सका कि उसका मिजाज क्यों बदल गया है उसे हशीश पिला दी गई थी उस पर ऐसा नशा तारी हो चुका था जिसे वो नशा नहीं समझता था वो अब अपने में बादशाह बन चुका था, लड़की के चेहरे पर मशाल के शोले की रोशनी नाच रही थी उसके बिखरे हुए सियाही माइल भूरे बाल चमक रहे थे वो फक्र को पहले से ज्यादा हसीन नजर आने लगी उसने बेताब होकर कहा तुम अगर चाहो तो मैं तुम्हें पनाह में लेता हूँ नहीं लड़की डर कर पीछे हट गई और बोली तुम भी मेरे साथ अपने सुल्तान जैसा सुलूक करोगे तुम मुझे अपने खैमे में ले जाओगे और मैं एक बार फिर तुम्हारे सुल्तान के कब्जे में आ जाऊंगी हम अब दूसरी छह लड़कियों को भी बचाने की सोच रहे हैं एक ताजिर ने कहा हम उनकी इज्जत बचाना चाहते थे मगर हम से भूल हुई फखरुल मिसरी की निगाह लड़की पर जमी हुई थी उसने इतनी खूबसूरत लड़की कभी नहीं देखी थी खैमे में खामोशी तारी हो गई जिसे क्रिस्टोफर ने तोड़ा उसने कहा तुम आरब से आए हो या मिसरी हो मिसरी फकर ने कहा मैं दो जंगे लड़ चुका हूँ इसीलिए मुझे यह उदा दिया गया है सोडानी फौज का है जिसका सालार नाजी है क्रिस्टूफर ने पूछा उस फौज का एक सिपाही भी हमारे साथ नहीं आया फकर ने जवाब दिया जानते हो ऐसा क्यों हुआ है क्रिस्टूफर ने कहा सोडानियों ने सलाउद्दीन अयूबी की इमारत और कमान को तस्लीम नहीं किया वो फौज अपने आप को आजाद समझती है नाजी ने सुल्तान एवी को बता दिया था कि वो मिस्र से चले जाए क्योंकि वो गैर मुल्की है इसीलिए अयूबी ने मिस्रियों की फौज बनाई और लड़ाने के लिए यहाँ ले आया उसने तुम लोगों को शराफत और नेकी का झांसा दिया और खुदाइश कर रहा है कि तुम्हें माल गनीबत मिला है। अगर तुम्हें मिला भी तो सोने चांदी के दो दो टुकड़े मिल जाएंगे सलीबियों के जहाज़ों से बेबाह खजाना सुल्तान अयूबी के हाथ आया है वो सब रात के अंधेरे में सैकड़ों ऊटो पर लाद कर काहरा रवाना कर दिया गया है जहाँ से दमिश्क और बगदाद चला जाएगा सोडानी लश्कर को सुल्तान नहता करके गुलामों में बदल देना चाहता है फिर आरब से फौज आ जाएगी और तुम मिस्री भी गुलाम हो जाओगे उस ईसाई की हर एक बात फकरुल मिस्री के दिल में उतरती जा रही थी असर बातों का नहीं बल्कि मूवी के हुस्न और हशीश का था ईसाइयों ने यह हरबा हसन बिन सबा के हशीशैन से सीखा था मूवी को बिल्कुल तवक्कु नहीं थी कि ये सूरत हाल पैदा हो जाएगी कि एक मिसरी उसके ताकुब में उसके दाम में आ जाएगा उन्हें मालूम हो गया कि फकर मिस्र की जबान के सिवा और कोई जबान नहीं जानता मूवी ने अपने पांचों साथियों को सुनाना शुरू कर दिया कि रॉबिन जख्मी होने का बहाना करके जख्मियों के खेमे में पड़ा है और उसने कहा है कि नाजी से मिलकर मालूम करो कि उसने बगावत क्यों नहीं की या उसने अकब से सलाउद्दीन एयूबी पर हमला क्यों नहीं किया और ये भी मालूम करो कि उसने हमें धोखा तो नहीं दिया वो बातें कर रही थी तो फख्र ने पूछा ये क्या कह रही है ये कह रही है एक ने जवाब दिया अगर ये शख्स यानी तुम सलाउद्दीन अयूबी की फौज में ना होते तो ये तुम्हारे साथ शादी कर लेती मुसलमान होने को भी तैयार है लेकिन कहती है कि उसे अब मुसलमानों पर भरोसा नहीं रहा फकर ने बेताबी से लपक कर लड़की को बाजू से पकड़ा और अपनी तरफ घसीट कर कहा अगर मैं बादशाह होता तो खुदा की कसम तुम्हारे खातिर तख्त और ताज कुर्बान कर देता अगर शर्त यही है कि मैं सलाउद्दीन अयूबी की दी हुई तलवार फेंक दूं, तो ये लो उसने कमर बंद तलवार खोली और नियाम समेत लड़की के कदमों में रख दी कहा मैं अब से एयूबी का सिपाही और कमांडर नहीं हूँ मगर एक शर्त और भी है लड़की ने कहा मैं अपना मजहब तुम्हारे खातिर तर्क कर देती हूँ लेकिन सलाउद्दीन अयूबी से इंतकाम जरूर लूंगी क्या उसे मेरे हाथ से कत्ल कराना चाहती हो फकर ने पूछा लड़की ने अपने आदमियों की तरफ देखा सब ने एक दूसरे की तरफ देखा आखिर एक सलाउद्दीन अयूबी न रहा तो क्या फर्क पड़ेगा एक और सुल्तान आ जाएगा वो भी ऐसा ही होगा मिस्रियों को आखिर गुलाम ही होना पड़ेगा तुम एक काम करो सौडानियों के सालार नाजी के पास पहुँचो और ये लड़की उसके सामने करके उसे बताओ कि सुल्तान सलाउद्दीन असल में क्या है और उसके इरादे क्या है उन लोगों को ये तो इल्म था कि नाजी का सलीबियों के साथ है और भी उसके साथ बातें करेगी लेकिन उन्हें ये इल्म नहीं था कि नाजी और उसके मुतमिर सालार खुफिया तरीके से मरवाए जा चुके हैं। उस तक लड़की को ही जाना था उसका अकेले जाना मुमकिन नहीं था इत्तेफाक से उन्हें मिसरी मिल गया लिहाजा उसी को इस्तेमाल करने का फैसला हो गया यह आदमी चूंकि सुल्तान सुल्तानी की नज़र में आ गए थे इसलिए अभी उसकी नजर में रहना चाहते थे इसके अलावा उन्होंने मूवी से सुन लिया था कि उनके शोबे जासूसी और तकरीबक कारी का सरबरा रॉबिन उसी कैंप में है और फरार होगा इसलिए वो उसे मदद देने के लिए भी वहाँ मौजूद रहना चाहते थे उनके इरादे मालूम नहीं क्या थे सलाउद्दीन अयूबी पर चलाया हुआ उनका तीर खता गया तो उन्होंने सुल्तान अयूबी के सामने ले जाया गया था उनका बहरूब और ड्रामा कामयाब रहा लेकिन उनका मिशन तबाह हो गया था लिहाजा अब वो बदली हुई सूरत हाल और इतफाक से फायदा उठाने की कोशिश कर रहे थे फखरुल मिसरी हुस्न और हशीश के जाल में आ गया था उसने वापस कैम में न जाने का फैसला कर लिया था उसे मशवरा दिया गया कि वो लड़की को लेकर रवाना हो जाए उन लोगों ने उसे अपना एक ऊट दे दिया पानी का एक मशकीज़ा दिया और थैले में खाने का बहुत सारा सामान डाल दिया इन अशिया में कुछ ऐसी थी जिनमें हशीश मिली हुई थी मुबी को उनका था फक्र को एक लंबा चुक्का और ताजिरों वाली दस्तार पहना दी गई लड़की ऊट पर सवार हुई उसके पीछे फकर सवार हो गया और ऊँट चल पड़ा पेश से बेखबर था और वो अपने माजी से भी बेखबर हो गया था सिर्फ ये एहसास उस पर गालिब था कि रुए जमीन की हसीन तरीन लड़की उसके कब्जे में है जिसने सुल्तान को टुकरा कर उसे पसंद किया है फकर ने मोबी को दोनों बाजुओं में लेकर उसकी पीठ अपने सीने से लगा ली मूभी ने कहा तुम ईसाई कमांडरों और अपने सुल्तान की तरह वैशी तो नहीं बनोगे। मैं तुम्हारी मलकियत हूँ जो चाहो करो मगर मैं फिर तुमसे नफरत करूँगी कहो तो मैं ऊँट से उतर जाता हूँ फकर ने उसे अपने बाजुओं से निकाल कर कहा मुझे सिर्फ ये बता दो कि तुम मुझे दिल से चाहती हो या महेश मजबूरी के आलम में मेरी पनाह ली है पना तो मैं इन ताजिरों की भी ले सकती थी मुबी ने जवाब दिया लेकिन तुम मुझे इतने अच्छे लगे कि तुम्हारी खातिर मजहब तक छोड़ने का फैसला कर लिया उसने जज्बाती बातें करके फक्र के आसाब पर कब्जा कर लिया और रात गुजरती चली गई सफर कम व पाँच दिनों का था लेकिन फख्रुल मिसरी आम रास्तों से हट कर जा रहा था क्योंकि वो भगोड़ा फौजी था मुबी को नींद आने लगी उसने सर पीछे फख्र के सीने पर रख दिया और गहरी नींद सो गई ऊँट चलता रहा फक्र जागता रहा मोहतरम प्यारे नाजरीन दास्तान का सातवां पार्ट मुकम्मल हुआ कोई गलती या शिकायत करनी हो तो प्लीज कमेंट करके बताएं वीडियो पसंद आई हो तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करें बेल आइकॉन ऑल पर करें ताकि फ्यूचर में आने वाली हर वीडियो पहले आप तक पहुंचे मिलते हैं इंशाल्लाह अगली वीडियो में जज़ाकुमुल्लाह खैरा